Good morning, church. Shall we prepare our hearts to worship God even as we come together this morning? Let us turn to Psalm 57. Psalm 57, verses 9 to 11. The psalmist says, I'll praise you, Lord, among the nations. I will sing of you among the peoples. For great is your love reaching to the heavens. Your faithfulness reaches to the skies. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. We know that this is a psalm of David. He says, I will praise you, Lord, among the nations. I will sing of you among the peoples. The psalm begins with a prayer and it ends by praising God. King Saul became jealous of David and he wanted to kill him. And David was running away from Saul. And this psalm he made, this prayer he made, even as he fled from Saul. The verse 1, he says, Have mercy on me, O God. Have mercy on me, for in you my soul take refuge. I will take refuge in the shadow of your wings. Here David is pleading for God's mercy, even as he fled from the presence of Saul. And he finds, and he says, he finds a refuge in the shadow of God's wings. That's the safest place for anyone when he is in trouble. Under the shadow of God's wings, in the presence of God, we can find refuge and we can find shelter in His presence. Though Saul was after David's life, David never wanted to take revenge on Saul, and he was seeking God's mercy. And even as he takes refuge in God's presence, David received, we know that he received many chances to kill Saul. Even his companions asked him to use the God-given opportunity, but he always refused. He said, I will not raise my hand against God's anointed. Even now, as he flees for his life, he is praising God. He says, I will sing God's praises to all peoples and to all nations, irrespective of who they are. Even to his enemies, he says, I will declare God's glory. That shows his confidence in the power of God and the faithfulness of God. He was not afraid of the Philistines even when they challenged him, because he trusted in the power of God. And he was not ashamed to take the name of God when he faced the enemy, because he knew the power and the faithfulness of God. You know that the whole Israel was trembling with fear when they faced Goliath. But David challenged him in the name of the Lord when he said, I come in the name of the Lord. In all these we see David's trust in God's love and in his faithfulness. And this is what he confesses. For great is your love reaching to the heavens. Your faithfulness reaches to the skies. God's love and his faithfulness have no limits. No, God's love never ceases. His faithfulness never fails. And he is praising God for his love and his faithfulness. And David was confident that nothing would happen to him without God's permission. And he knew God will never let him die in the hands of Saul, because he trusted in the faithfulness of God. David knew that God had rejected Saul as the king and has promised to make him the king. So he knew that God would keep his promise. So he trusted in the promise of God. He trusted in the faithfulness of God. We also see David's prophecy-like statement in verse 6. It says, They spread a net for my feet. They dug a pit in my path, but they have fallen into it themselves. You know that in ancient times, hunters used to have nets and dug pits to trap animals. Yeah, so also Saul laid snares to trap and kill David. But David was confident that the enemy who pursues him will fall into the trap. Saul wanted to kill him with a spear. He flung his spear many times to kill David, but no, always he escaped. But we know that
how Saul died by the same spear when it pierced his body. And the Bible says, whoever digs a pit will fall into it. David believed in the word of God. He believed in the faithfulness of God. He believed in the promises of God. And he gave thanks. He gave thanks for God's unending love and his faithfulness. He also gave glory to God in the midst of all his troubles. He says, be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. Let us trust in the faithfulness of God. Let us give glory to God in every situation. Shall we close our eyes and thank God for his love, for his faithfulness, and let us glorify his holy name. Almighty God, our Heavenly Father, we thank you. We thank you, Father, for your love and for your faithfulness. Your love and your faithfulness reaches to the skies, Lord Father. We exalt you, Lord, and glorify your holy name, for you alone are holy. You alone are worthy to receive glory, honor, and praise. We come before your throne of grace this morning with a heart full of thanksgiving for all that you have done in our lives, Lord Father. You redeemed us with your precious blood. And there is none like you, there is none besides you. You alone are God. You alone deserve worship. You alone deserve glory, honor, and praise. We enter your gates with thanksgiving and your courts with praise. And this morning we are gathered together to worship you. Let our worship be acceptable in your sight, Lord Father. We bow down and worship you. We lay our crowns at your feet. Accept our worship, Lord Father, this morning. Prepare our hearts to receive your word. We pray, Lord, heal all our brothers and sisters who are sick among us, Lord Father. It's our prayer this morning, Lord. Let your name be exalted. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. We thank you. We bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. जिसे पापी पातिल दा यीशु का नाम है सारे जमीन पर जिसे पापी पातिल दा वो दुनिया में आया नाम बाया बलिदान हमको दिया वो दुनिया में आया नाम बाया बलिदान हमको दिया हमको बचाने मुक्ति दिलाने यीशु समीप मरा
water, earth, and sky. Heavens are your tabernacle. Glory to the Lord on high. God wonders beyond our galaxy. You are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy. Oh, yes, you are, holy Lord. Early in the morning, I will celebrate the light. When I stumble in the darkness, I will call your name by night. God of wonders beyond our galaxy, you are holy, holy. Universe declares your majesty. You are holy. Beyond our galaxy, you are holy, holy. Universe declares your majesty. You are holy, holy. Thank you.
passion I gain from His reward. I cannot give an answer, but this I know with all my heart. His wounds have paid my ransom. Why should I gain from His reward? I cannot give an answer, but this I know with all my heart. His wounds have paid my ransom, but this I know with all my heart. His wounds have paid my ransom, but this I know with all my heart. His wounds have paid my ransom. Praise God. We thank God for this day, for this morning, as we come together once again to worship Him, to glorify Him. Let us pray for what? Lord, we thank You for this morning. Even as we have gathered together in our houses, we pray Your grace, Your mercy, Your strength, Your fellowship be upon us. Your Spirit minister to each and every one of us. Speak to us through this word this day, we pray. In Jesus' name, Amen. Amen. Turn with me to Matthew 11 verse 28. आइए हम मत्ती के 11वां अध्याय 28वां वचन देखेंगे. Come to me, all you are labor and who are heavy laden, and I will give you rest. हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा. John chapter 6 verse 35. योहन्ना का 6वां अध्याय 35वां वचन. And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. यीशु ने उनसे कहा, जीवन की रोटी मैं हूँ, जो मेरे पास आएगा वह कभी भूखा न होगा, और जो मुझ पर विश्वास करेगा वह कभी प्यासा न होगा. John chapter 7 verse 37. यूहन्ना 7वां अध्याय 37वां वचन. On the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, If anyone thirsts, let him come to me and drink. फिर पर्व के अंतिम दिन जो मुख्य दिन है, यीशु खड़ा हुआ और पुकार कर कहा, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए. John chapter 5 verse 40. यूहन्ना 5वां अध्याय 40वां वचन. But you are not willing to come to me that you may have life. फिर भी तुम जीवन प्राप्त करने के लिए मेरे पास नहीं आना चाहते. John chapter 11 verse 43 to 44. यूहन्ना 11वां अध्याय 43 और 44. Now when he had said these things, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth, and he who had died came out bound hand and foot and grave clothes, and his face was wrapped with a cloth. Jesus said to him, loose him and let him go. यह कहने के बाद उसने ऊंचे स्वर में पुकारा, लाजर बाहर आ. वह व्यक्ति जो मर चुका था बाहर निकल आया. उसके हाथ और अभी भी कफन में थे, उसका मुंह कपड़े में लिपटा हुआ था. यीशु ने लोगों से कहा, इसे खोल दो और जाने दो. So now when we look at this scripts, these verses, अब हम जब इन वचनों को देखते हैं, there are one theme that comes out very clearly. एक ही विषय बहुत स्पष्ट रीति से बाहर आता है. Jesus crying out or commanding or demanding, come to me. यीशु मसीह आदेश देता है कि मेरे पास आओ.
It's very clear from all the verses. He is not only asking us to come to him. He then goes on to say why we should come to him, and then he says why we are not coming to him. ये बहुत ही स्पष्ट है कि यीशु मसीह आदेश देते हैं कि आओ मेरे पास, और फिर कहते हैं क्यों आना है, और फिर पूछते हैं कि हम क्यों नहीं पास में आते. When a person is born anew, जब एक व्यक्ति नया जन्म पुनर्जन्म होता है, and he experiences repentance, और वो पश्चाताप करता है, his attitude about Jesus changes. उसका उसकी राय जो यीशु मसीह के बारे में है वो बदलता है. Jesus becomes the central focus and a supreme value for his life. यीशु मसीह उसके जीवन का मध्य विषय बनता है और उसका उसका नींव बनता है. Why this is important? Because when Jesus commands us or demands us to come to him, it's not possible to come to him if we are not born again. ये महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि जब यीशु मसीह आदेश देते हैं कि हम उनके पास आए, तो ये मुमकिन नहीं है जब तक हमारा यीशु मसीह में पुनर्जन्म ना हो. Let us look at few more verses from John chapter 3. हम और कुछ वचन देखेंगे यूहन्ना का तीसरा अध्याय से. From 5 to 7, chapter 3. 5 to 7. यूहन्ना तीसरा अध्याय 5 से 7. Jesus answered, "Most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God." यीशु ने जवाब दिया, सच्चाई तुम्हें मैं बताता हूँ, यदि कोई आदमी जल और आत्मा से जन्म नहीं लेता, तो वो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं पा सकता. We'll look into verse 6 as well. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. Do not marvel that I said to you, you must be born again. छठवां वचन, मांस से केवल मांस ही पैदा होता है, और जो आत्मा से उत्पन्न हो वो आत्मा है. मैंने तुमसे जो कहा है उस पर आश्चर्य मत करो, तुम्हें नए सिरे से जन्म लेना ही होगा. Now we know this dialogue is between Jesus and Nicodemus, who was a teacher, who was a Pharisee. अब हमें पता है कि ये बातचीत यीशु मसीह और निकोदिमस जो एक शिक्षक थे उनके बीच में चल रहा है. Now again look at verse chapter 3 verse 10 from same John chapter 3 verse 10. अब हम फिर से यूहन्ना का तीसरा अध्याय 10वां वचन देखेंगे. And Jesus answered and said to him, he said to Nicodemus, you are the teacher of Israel and do not know these things? और यीशु ने उसे जवाब देते हुए कहा, तुम इसराइलियों के गुरु हो फिर भी यह नहीं जानते. Now experts should have not been baffled with this demand of Jesus that one has to be born again. अब शिक्षक को तो चकित नहीं होना चाहिए जब यीशु मसीह कहते हैं कि नए सिरे से जन्म लेना ही होगा. Because the Jewish scripture and Jesus' demand of born again had they were common. क्योंकि यहूदी शास्त्र और यीशु मसीह का कहना कि नए सिरे से जन्म लेना ही होगा ये समान है. Because God had promised in early days, he has promised in the Old Testament in the scripture. It's very clear if you look at the scripture Ezekiel, book of Ezekiel chapter 36 verse 25 to 27. We'll turn to that. क्योंकि परमेश्वर ने पहले से ही प्रतिज्ञा दिया था कि इसके बारे में, और ये हम पुराने नियम में देख सकते हैं, यज़कियल के 36वां अध्याय 25वां वचन से लेके 27वां वचन तक. सो वी सी दैट फर्स्ट ऑफ ऑल जीसस मेक्स अ डिमांड टू कम टू हिम, बट वी नो दैट इट्स इम्पॉसिबल टू कम टू हिम अनलेस वी आर बॉर्न अगेन, अनलेस द स्पिरिट ऑफ गॉड कम्स इनटू अस. और ये हम देखते हैं फिर से कि यीशु मसीह आदेश देते हैं कि हम उनके पास आए, लेकिन ये मुमकिन नहीं है जब तक हम नए सिरे से जन्म नहीं लेते हैं और पवित्र आत्मा हमारे भीतर नहीं आता है. एंड दिस टीचर निकोडिमस इज बैफल्ड. और ये शिक्षक निकोडिमस जो है वो चकित है. बट व्हेन वी लुक एट दिस स्क्रिप्चर दिस प्रॉमिस फ्रॉम द बुक ऑफ एज़ेकियल चैप्टर 36 वर्स 25. और जब हम इस वचन को देखते हैं यहेज़ेकियल के 36वां अध्याय 25वां वचन से, आई विल स्प्रिंकल क्लीन वाटर ऑन यू एंड यू विल बी क्लीन, आई विल क्लीन यू फ्रॉम ऑल योर इम्प्योरिटीज, फ्रॉम ऑल योर आइडल्स, आई विल गिव यू अ न्यू हार्ट एंड पुट अ न्यू स्पिरिट इन यू, आई विल रिमूव फ्रॉम यू योर हार्ट ऑफ स्टोन एंड गिव यू अ हार्ट ऑफ फ्लैश, आई विल पुट माई स्पिरिट इन यू एंड मूव यू टू फॉलो माई डिग्रीज
एंड बी केयरफुल टू कीप माय लॉज। 25 और 26, तब मैं तुम्हारे ऊपर शुद्ध जल छिड़कूंगा और तुम्हें शुद्ध करूंगा, मैं तुम्हारी सारी गंदगियों को धो डालूंगा और उन घृणित देव मूर्तियों से उत्पन्न गंदगी को धो डालूंगा। परमेश्वर ने कहा, मैं तुम में नई आत्मा भी भरूंगा और तुम्हारे सोचने के ढंग को बदलूंगा, मैं तुम्हारे शरीर से कठोर हृदय को बाहर करूंगा और तुम्हें एक कोमल मानवीय हृदय दूंगा। नाउ दिस इज वेरी क्लियर, दिस इज द क्लियरेस्ट स्क्रिप्चर इन ओल्ड टेस्टामेंट व्हिच रिफ्लेक्ट्स द प्रॉमिस ऑफ बीइंग बोर्न अगेन। अब ये पुराने नियम में सबसे स्पष्ट वचन है जो इस प्रतिज्ञा को दर्शाता है कि हमें नए सिरे से जन्म लेना है। एंड सो जीसस मेक्स आस्क्स दिस क्वेश्चन टू निकोडेमस, हाउ यू आर एन एक्सपर्ट एंड व्हाई यू डोंट नो अबाउट दिस। और इसी कारण प्रभु यीशु मसीह निकोडेमस जो एक शिक्षक है उनसे प्रश्न पूछता है कि आप एक शिक्षक हो फिर भी आप ये क्यों नहीं जानते हैं। Now when we look at that scripture again, John 3:5-7, अब हम जब इस वचन को फिर से देखते हैं यूहन्ना का तीसरा अध्याय पांचवा वचन, and we see here, Jesus answered and said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. और इसमें लिखा है कि यीशु ने जवाब दिया, सच्चाई तुम्हें मैं बताता हूँ, यदि कोई आदमी जल और आत्मा से जन्म नहीं लेता तो वो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं पा सकता। Because if you look at again verse 6, that which is born of flesh is flesh, that which is born of the spirit is spirit. क्योंकि इसमें फिर से आप छठवें वचन में देख सकते हैं, मांस से केवल मांस ही पैदा होता है और जो आत्मा से उत्पन्न हो वो आत्मा है। What scripture tries to tell us is that we are born dead. Physically we are born alive, but spiritually we are born dead. शास्त्र क्या बताना चाहता है कि हम शारीरिक रूप से तो पैदा हुए हैं लेकिन आत्मिक रूप से हम मुर्दे होते हैं। You know, we know in the Gospel of Luke chapter 15:24, you don't have to turn there, but you know it says, my son was dead and he's alive again, the parable of prodigal son, where he says, my son was dead and now he's alive again. We know clearly that we are dead and we need to be alive again, and that's what born again is. और हम ये भी देख सकते हैं लूका के 15:24 में, क्योंकि मेरा यह बेटा जो मर गया था अब जैसे फिर जीवित हो गया। ये स्पष्ट रीति से दर्शाता है हमारी ज़रूरत, जो हम पहले मरे हुए थे हमें फिर जीवित होना है। सो वी नो वेरी क्लियरली दैट प्रोडिकल सन वॉज नॉट डैड। हम इस ऐसे स्पष्ट रीति से जान सकते हैं कि जो भटका हुआ बेटा था वो मुर्दा नहीं था। फिजिकली ही वॉज नॉट डेड बट स्पिरिचुअली ही वॉज डेड, एंड दैट्स व्हाई द स्क्रिप्चर सेज ही वॉज डेड एंड नाउ इज अलाइव अगेन। और शारीरिक रूप से वो मरा नहीं था परंतु आत्मिक रूप से मुर्दा था, और इसलिए हमें भी आत्मिक रूप से नए सिरे से फिर से जन्म लेना है। So the Jesus demand or command to come to him, we need to be born again, a new spirit needs to come into us. और इसलिए प्रभु यीशु मसीह हुक्म देता है कि हमें उनके पास आना है और ये नया पवित्र आत्मा जो है ये हमारे भीतर आना जरूरी है। See, if we don't have the spirit of God, it will be very difficult to come to Jesus. और अगर हमारे पास पवित्र आत्मा नहीं है तो यीशु मसीह के पास आना मुमकिन नहीं है। So when we read that first verse from Matthew, his yoke is easy and his burden is light. और इसलिए हम जब पढ़ते हैं वो मत्ती का जो वचन है उसमें लिखा है कि उनका जुआ जो है वो हल्का है। या his yoke is easy and his burden is light. और उनका जुआ जो है वो हल्का है और बोझ हल्का है। We know we are not satisfied in all that we do. और हम अपने सारे क्रियाओं में हम संतुष्ट है हम संतुष्ट नहीं है ये हम जानते ही है। All that we do, all that we want will not satisfy us, we know that very clearly. हम जो भी करते हैं और हम जो भी चाहते हैं ये हमें संतुष्टि नहीं देगा ये हम जानते ही है स्पष्ट रीति से। Not only that, it builds stress, burden. और ये हमें तकलीफ देता है हमें मानसिक बोझ देता है। So when Jesus makes a demand, come to me and take his yoke which is easy and his burden is light, he knows very well that we are under immense stress, immense burden.
और इसलिए जब यीशु मसीह हुक्म देता है कि हम उनके पास आए और उनका जुआ उन पर ले, तो ये इसलिए है क्योंकि वो सरल है और उनका मन कोमल है। सो व्हेन जीसस लुक्स आउट ओवर द रिलीजियंस ऑफ द वर्ल्ड इवन ड्यूरिंग हिज ओन टाइम इन जुडाइज्म, इसलिए जब यीशु मसीह अपने समय के धर्म को देखते हैं और यहूदी धर्म को भी देखते हैं, पीपल वेयर अंडर हैवी लोड्स, लोग बहुत बोझ के भीतर थे, टू अर्न फेवर ऑफ द डाइटी दे फॉलो, कि जो देवता का पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, उसका एहसान लेना। वी नो वेरी क्लियरली देयर आर टू चैलेंजेस दैट वी फेस, वन इज दैट व्हाटएवर वी डू, और हम ये जानते हैं कि दो सवाल है हमारे सामने कि हम जो भी करते हैं वी आर नॉट सेटिस्फाइड विद दैट, हम उसे संतुष्ट नहीं है, एंड वी आर अंडर ट्रेमेंडस बर्डन एंड स्ट्रेस, और हम बहुत ही बोझ और मानसिक दबाव के भीतर होते हैं। एंड ओनली वे दैट वी कुड ओनली वे वी कुड फाइंड दिस पीस, और एक ही मार्ग है जिससे हम ये शांति पा सकते हैं, इज व्हेन वी आर मोस्ट सेटिस्फाइड इन गॉड, इस जब हम परमेश्वर में ही संतुष्ट होते हैं, वी हैव अ एग्जैक्ट फिटमेंट ओनली विद गॉड, हम जो परमेश्वर के भीतर ही बसे रहते हैं, एनीथिंग आउटसाइड दैट वी वुड ऑलवेज बी इन स्ट्रेस एंड बर्डन, और उसके बाहर जो भी हो वो हमें बोझ और मानसिक दबाव में डालता है। लुक एट जॉन चैप्टर 15 वर्स 11 और यूहन्ना का 15वां अध्याय 11वां वचन देखेंगे। These things I have spoken to you that my joy may remain in you and that your joy may be full. मैंने ये बातें तुमसे इसलिए कही है कि मेरा आनंद तुम में रहे और तुम्हारा आनंद परिपूर्ण हो जाए। So it's very clear, और ये बहुत ही स्पष्ट है, that when we are most satisfied in God, God is most glorified. कि जब हम सबसे ज्यादा संतुष्ट है परमेश्वर में, तभी परमेश्वर अधिक से महिमा, तब परमेश्वर को अधिक से महिमा मिलता है। Because we were created to glorify God. क्योंकि हमें इसलिए रचाया गया कि हम परमेश्वर को महिमा दें। Jesus comes to carry that load and call us to himself for rest. यीशु मसीह हमारे पास आता है हमें पुकारने के लिए कि और हमें हमारा बोझ उठाने के लिए और हमें विश्राम देने के लिए। Turn with me to Matthew chapter 11 verse 28-30 और मत्ती का 11वां अध्याय 28 से 30 तक हम देखेंगे। Come to me all you labor and are heavy laden and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart and you will find rest for your soul. हे थके मांदे बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें सुख चैन दूंगा। मेरा जुआ लो और उसे अपने ऊपर संभालो, फिर मुझसे सीखो क्योंकि मैं सरल हूँ और मेरा मन कोमल है, तुम्हें भी अपने लिए सुख चैन मिलेगा। So there is an exchange here taking place. Of course, we have to give our, when Jesus calls us out and he calls us to come to him. और यहाँ पे हम परमेश्वर से हमें कुछ मिलता है और हम परमेश्वर को कुछ देते हैं जब परमेश्वर हमें पुकारता है उनके पास। There is a yoke and burden when you come to Jesus, but the yoke is easy and burden is light. और यहाँ पे एक बोझ भी है और एक जुआ भी है जब हम परमेश्वर के पास आते हैं, लेकिन वो जुआ सरल है और वो बोझ हल्का है। इट्स नॉट दैट देर इज नो बर्डन टू अस व्हेन वी कम टू जीसस, देयर इज एन एक्सचेंज एंड वी टेक हिज योक व्हिच इज लाइट एंड देयर इज नो देयर इज अ बर्डन बट इट्स लाइट। और ये हम देखते हैं जब हम परमेश्वर के पास आता है, ऐसा नहीं है कि कोई बोझ नहीं है, क्योंकि एक बोझ है लेकिन वो हल्का है और एक जुआ है पर वो सरल है। नाउ देयर इज अ बर्डन व्हिच वी हैव टू टेक व्हेन वी कम टू जीसस, बट दिस बर्डन इज नॉट जीसस। और ये एक बोझ तो है ही जब हम परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के पास आते हैं, पर ये बोझ यीशु स्वयं नहीं है। व्हेन वी टेक हिज बर्डन, जब हम यीशु का बोझ लेते हैं, और व्हेन वी चेंज द योक, और जब हम जुआ बदलते हैं, देयर इज अ बर्डन, एक बोझ तो है ही। But let me make it clear, this burden is not, Jesus is not that burden. पर मुझे स्पष्ट करना है यहाँ पर कि यीशु स्वयं ही वो बोझ नहीं है। Turn with me to Matthew chapter 7:14, because this verse, when we read this verse, it shows that there is a burden.
और मत्ती के 7वां अध्याय 14वां वचन को हम जब देखते हैं तब ये समझ में आता है कि एक बोझ तो है ही परंतु प्रभु यीशु मसीह स्वयं वो बोझ नहीं है. लुक एट दिस वर्स व्हाट इट सेज, बिकॉज़ नैरो इज द गेट एंड डिफिकल्ट इज द वे व्हिच लीड्स टू लाइफ, वी नो लाइफ इज जीसस एंड देयर आर फ्यू हु फाइंड इट. और ये वचन को हम पढ़ेंगे किंतु कितना संकरा है वह द्वार और कितनी सीमित है वह राह जो जीवन की ओर जाती है, और हम जानते हैं कि ये जीवन यीशु मसीह ही है. So we see in one side where Jesus says, "Come to me, for my yoke is easy and my burden is light." And then we see this verse where it says, "Coming to Jesus, it's a narrow gate, and it is difficult. It's not easy. Not all can come over there." और हम ये भी देख यहाँ अब ये देख सकते हैं कि प्रभु यीशु पुकारते हैं कि उनका जुआ सरल है और बोझ हल्का है, परंतु उनके पास आना इतना आसान भी नहीं क्योंकि वो जो द्वार है वो बहुत ही सीमित है और बहुत कम लोग ही आ पाते हैं. The reason it is hard is not because Jesus is a hard taskmaster. It is hard because the world is a hard place to enjoy Jesus. और ये इसलिए मुश्किल है क्योंकि ये प्रभु यीशु मसीह बहुत ही कठोर स्वामी नहीं है, परंतु ये संसार बहुत कठोर जगह है जहाँ पर हम प्रभु यीशु मसीह के संगत का आनंद ले सकते हैं. And our own tendency to enjoy other things more must be crushed. और हमारी जो चाहत है कि हम दूसरे चीज़ों का आनंद ले इसे इसे तोड़ना पड़ेगा. सो वी सी जीसस इज नॉट द बर्डन बट दिस वर्ल्ड इन विच वी वांट टू एंजॉय जीसस इज अ हार्ड प्लेस. और हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह स्वयं ही कोई बोझ नहीं है, परंतु ये संसार जहाँ पर हम उपस्थित है और जब हमें यीशु मसीह के संगत का आनंद लेना है ये वो बहुत कठोर जगह है. Turn with me to Matthew chapter 5. और मत्ती का 5वां अध्याय देखेंगे. 29 and 30 देखें. So when we look at this verse, it shows about our tendency, how we want to do what we want to do, our own will, what we want to do. और ये यहाँ पर हम देखते हैं कि हम कैसे हम स्वयं की इच्छा करना चाहते हैं और करना पसंद करते हैं हमेशा. So Matthew chapter 5 verse 29, and if your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. And if your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. इसलिए यदि तेरी दाहिनी आँख तुझसे पाप करवाए तो उसे निकाल कर फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यह अच्छा है कि तेरे शरीर का कोई एक अंग नष्ट हो जाए बजाय इसके कि तेरा सारा शरीर ही नरक में डाल दिया जाए. और यदि तेरा दाहिना हाथ तुझसे पाप करवाए तो उसे काट कर फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यह अच्छा है कि तेरे शरीर का एक अंग नष्ट हो जाए बजाय इसके कि तेरा संपूर्ण शरीर ही नरक में चला जाए. दिस स्क्रिप्चर clearly shows us that our tendency to do our own will, to do will which is against God. और ये वचन स्पष्ट रीति से बताता है कि हम यही पसंद करते हैं जो हमारी स्वेच्छा है और नहीं कि परमेश्वर की इच्छा जो हमारे लिए है. And when we do our own will, our own desires, then it is very difficult to enjoy Christ. और जब हम स्व इच्छा करते हैं स्वयं के पसंद के पीछे हो लेते हैं तब प्रभु यीशु मसीह के संगत का आनंद लेना मुश्किल होता है. Let us look into one more verse, Luke chapter 21. और हम एक और वचन देखेंगे लूका का 21वां अध्याय verse 16 to 17, 16 और 17वां वचन. You will be betrayed even by parents and brothers, relatives and friends, and they will send some of you to your death. किंतु तुम्हारे माता पिता भाई बंधु संबंधी और मित्र ही तुम्हें धोखा से पकड़वाएंगे और तुम में से कुछ को तो मरवा ही डालेंगे. So this verse shows us it's a hard place to enjoy Jesus. और ये वचन दर्शाता है कि संसार बहुत कठोर जगह है परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के संगति का आनंद लेने के लिए. They will hate you because you don't love the things that they love. वो हमसे नफरत करेंगे क्योंकि वो इन चीज़ों से प्रेम नहीं करते जिनसे हम प्रेम करते हैं. And hence they will hate you. और इसलिए वो हमें हमसे नफरत करेंगे.
So it becomes a hard, this burden becomes hard because it is twofold. One, our own tendency to do things which are against God's will and which will destroy us. And second, the world is a hard place because things that we love, they don't love. और ये इसलिए हमारा बोझ ज़्यादा है, एक कठोर जगह है, क्योंकि एक हमारे हम स्व इच्छा करना पसंद करते हैं और दूसरा संसार के लोग हमसे प्रेम नहीं करते, क्योंकि जिन चीज़ों से हम प्रेम करते हैं वो उन चीज़ों से प्रेम नहीं करते. बट जीसस इज नॉट अ बर्डन. परंतु यीशु मसीह स्वयं ही कोई बोझ नहीं है. ही इज अ बर्डन लिफ्टर. वो तो बोझ उठाने वाले हैं. ही इज सोल सेटिस्फायर. वो हमारे प्राण को संतुष्ट करते हैं. ही इज अ लाइफ गिवर. वो जीवन देने वाले हैं. इट इज इन हिम दैट वी आर मोस्ट सेटिस्फाइड. वो प्रभु यीशु मसीह में ही हम अधिक से संतुष्ट हो सकते हैं. एंड व्हेन वी आर सेटिस्फाइड इन हिम, गॉड इज मोस्ट ग्लोरिफाइड. और जब हम प्रभु यीशु मसीह में संतुष्ट होते हैं तब प्रभु परमेश्वर को महिमा मिलता है. सो इट्स वेरी क्लियर इवन व्हेन वी इन अ पर्सनल लाइफ और इन अ नॉर्मेटिव लेवल. और ये स्पष्ट है कि जब हम अपने व्यक्तिगत जीवन में भी हम देखते हैं. व्हेन यू आर आस्क्ड टू डू समथिंग दैट यू डोंट लाइक और यू आर नॉट मेड और यू आर नॉट राइटली फिटेड टू डू दैट. और जब हमें कोई चीज़ पूछा जाता है जो हमें पसंद नहीं या हम बिल्कुल सही व्यक्ति नहीं है किसी कार्य करने के लिए, द स्ट्रेस कम्स अप एंड वी आर नॉट हैप्पी टू डू दैट. तो बहुत मानसिक दबाव आता है और हम खुश नहीं होते वो चीज़ करने के It's लिए. इट्स क्लियर दैट देयर इज समथिंग mismatch. इट्स नॉट द फिटमेंट इज नॉट करेक्ट. और ये स्पष्ट है कि हम सही व्यक्ति नहीं है उस चीज़ करने के लिए. Similarly, if you look at a transcendent level, a spiritual level, we were made for God. And if you are not satisfied in God, but in things apart from God, then there will be a stress and burden. इसी प्रकार से हम देखते हैं कि हम आत्मिक रूप से परमेश्वर के लिए ही बनाए गए हैं, और इसलिए जब हम परमेश्वर में आनंद नहीं लेते हैं तब हम पर मानसिक दबाव और भी होता है. And it's very clear from the verse that we have seen, this is a stress that comes to us, and that's why Jesus cries out saying, come to me for my yoke is easy, my burden is light. और ये इसलिए वचन से स्पष्ट दर्शाता है कि हम पर मानसिक बोझ ज़्यादा होता है, इसलिए प्रभु यीशु पुकारता है कि मेरे पास आओ, मेरा जुआ सरल है और मेरा बोझ हल्का है. So we saw that Jesus, when we come to Jesus, we take burden, but Jesus is not a burden. In fact, he is a burden lifter, he is a soul satisfier, he is a life giver. और इसलिए हम देखते हैं कि जब हम प्रभु यीशु मसीह के पास आते हैं वो स्वयं ही कोई बोझ नहीं है. हम बोझ लेते हैं पर वो स्वयं ही बोझ नहीं है, वो बोझ उठाते हैं और वो जीवन दाता है. लुक इनटू वर्स चैप्टर जॉन चैप्टर 7 और यूहन्ना का 7वां अध्याय वर्स 37 37वां वचन. ऑन अगेन वी रेड दिस वर्स अर्लियर. ऑन द लास्ट डे द ग्रेट डे ऑफ द फीस्ट Jesus stood and cried out, saying, "If anyone thirsts, let him come to me and drink." और हमने ये वचन पहले भी पढ़ा. पर्व के अंतिम और महत्वपूर्ण दिन यीशु खड़ा हुआ और उसने ऊंचे स्वर में कहा, अगर कोई प्यासा है तो मेरे पास आए और पिए. He says, "Come to me if you're thirsty. Come to me and drink." और वो ये कहते हैं कि अगर तुम प्यासा हो तो मेरे पास आए और पिए. No one can satisfy your thirst apart from our Lord Jesus Christ. और प्यास को और कोई नहीं बुझा सकता प्रभु यीशु मसीह के सिवाय. John chapter 4. यूहन्ना का 4वां अध्याय. Verse 14. 14वां वचन. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. किंतु वह जो उस जल को पिएगा जिसे मैं दूंगा वह कभी प्यासा नहीं रहेगा. So you will never be in thirst once you come to Christ. इसलिए हम प्यास में कभी नहीं रहेंगे जब हम यीशु मसीह के पास आते हैं. That's why he's a soul satisfier, he's a life giver. इसलिए प्रभु यीशु मसीह हमारे प्राण को संतुष्टि देते हैं और हमारा जीवन दाता है. Nothing, no things of this world can satisfy you. ये संसार का कोई भी चीज हमें संतुष्टि नहीं दे सकता. Only in Christ we are complete. सिर्फ प्रभु यीशु में हम परिपूर्ण हैं. He sustains us. वो हमें चलाता है. John chapter 6. यूहन्ना का 6वां अध्याय. Verse 35. 35वां वचन. And Jesus said to them, I am the bread of life, and he who comes to me shall never hunger,
and he who believes in me shall never thirst. Yeah, here we see that he sustains us. He fills us. और यहाँ पे लिखा है तब यीशु ने उनसे कहा मैं ही वह रोटी हूँ जो जीवन देती है जो मेरे पास आता है वह कभी भूखा नहीं रहेगा. तो हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह हमें भरता है. He sustains us. और हमें चलाता है. Like we need food for our body to sustain ourselves. हमें ज़रूरत है भोजन के क्योंकि हमें जीवित रहना है. But Jesus makes a claim that He is one who will sustain us. He is the one who gives us bread. प्रभु यीशु मसीह लेकिन ये कहता है कि वही हमारा जीवन बनाए रखता है, वही हमें रोटी देता है. So we saw this verse where He calls out and He wants us to come to Him. और हमने ये वचन देखा जहाँ पर प्रभु यीशु मसीह हमें पुकारता है कि हम उनके पास हो चलें. And then we also saw why we should go to him. और हमने ये भी देखा कि हमें क्यों जाना है उनके पास. Because he is a burden lifter. क्योंकि वो हमारा बोझ उठाते हैं. He is a soul satisfier. वो हमारा प्राण को संतुष्टि देता है. He is not a burden. वो स्वयं ही बोझ नहीं है. This world is a hard place to enjoy Christ or enjoy Jesus our Lord. ये संसार बहुत कठोर जगह है, कठिन जगह है प्रभु यीशु मसीह के संगति का आनंद लेने के लिए. But we also read the verse where Jesus says, You refuse to come to me that you may have life. और हमने ये वचन भी देखा जो जहाँ पर प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि आप कि हम उनके पास जाते नहीं क्योंकि जीवन पाने के लिए. So he calls out, come to me. Then he says, why we should come to him? And then he also says, why we are not coming to him? तो वो ये हमें उनके पास हो चलने के लिए पुकारते हैं. फिर वो ये कहते हैं कि क्यों हमें उनके पास चलना चाहिए और ये भी बताते हैं कि हम उनके पास जाते नहीं हैं. Turn with me to Matthew chapter 23. और मत्ती का 23 chapter 23 वा अध्याय देखेंगे हम. Chapter 23 verse 37. सैंतीसवां वचन. ओ जेरूसलम जेरूसलम द वन हु किल्स द प्रॉफिट्स एंड स्टोन्स दोज हु आर सेंट टू हर हाउ ऑफन आई वांटेड टू गैदर योर चिल्ड्रन टुगेदर एज अ हैन गैदर्स हर चिक्स अंडर हर विंग्स बट यू वेर नॉट विलिंग. ओ यरूशलम यरूशलम तू वह है जो नबियों की हत्या करता है और परमेश्वर के भेजे दूतों को पत्थर मारता है. मैंने कितनी बार चाहा है कि जैसे कोई मुर्गी अपने चूजों को अपने पंखों के नीचे इकट्ठा कर लेती है वैसे ही मैं तेरे बच्चों को एकत्र कर लूं, किंतु तुम लोगों ने नहीं चाहा बट यू आर नॉट विलिंग. किंतु तुम लोगों ने नहीं चाहा. ऑल्सो टर्न विथ मी टू जॉन चैप्टर 5 और यूहन्ना का 5वां अध्याय देखेंगे. वर्स 39 39 और 40. You search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and these are they which testify of me. But you are not willing to come to me that you may have life. तुम शास्त्रों का अध्ययन करते हो क्योंकि तुम्हारा विचार है कि तुम्हें उनके द्वारा अनंत जीवन प्राप्त होगा. किंतु ये सभी शास्त्र मेरे ही साक्षी देते हैं. फिर भी तुम जीवन प्राप्त करने के लिए मेरे पास नहीं आना चाहते. Now it's very clear. Jesus talks about people who don't want to come to him. अब ये स्पष्ट रीति से दिखता है कि यीशु मसीह उन लोगों के बारे में बात कर रहे हैं जो उनके पास आना नहीं चाहते. Though he is crying out, come to me, and he gives enough reason why we should come to him. हालांकि वो पुकारते हैं कि हम उनके पास हो चले और वो कारण भी बताते हैं कि हमें क्यों उनके पास जाना चाहिए. But he also says we are not willing to come to him because we don't want that life. पर प्रभु यीशु मसीह ये भी बताते हैं कि हम उनके पास नहीं आना चाहते क्योंकि हमें वो जीवन प्राप्त करने की इच्छा ही नहीं है. बट वाई आर वी नॉट विलिंग टू कम टू हिम. पर हमें वो हम उनके पास क्यों नहीं जाना चाहते हैं. एंड एज वी रेड इन द स्क्रिप्चर दैट वी आर नॉट विलिंग इट सम वी कैन से इट्स अ फ्री विल. क्योंकि यहाँ पर हम वचन में पढ़ते हैं कि हम चाहते ही नहीं और ये हमारी स्व इच्छा जो है वो आज़ाद है. सो One can say it's a free will. और हम ये कह सकते हैं कि हमारी इच्छा जो आज़ाद है. But scripture is clear that our choice. पर वचन ये कहता है कि जो हम चुनते हैं
वी आर एनस्लेव्ड ऑफ आवर फ्री विल, लेकिन हम अपने आजाद इच्छा का गुलाम है। सो वी आर फ्री बट वी आर एनस्लेव्ड बाय अ चॉइस, कि हम ऐसे देखा जाए तो हम आजाद ही है, मुक्त ही है, परंतु हम जो चुनते हैं हम उनका गुलाम है। सो इफ यू लुक एट द वर्स जॉन चैप्टर 8 और हम यूहन्ना का 8वां अध्याय अगर देखेंगे, वर्स 34, जीसस आंसर्ड देम, मोस्ट अश्योर्डली आई से टू यू, हूएवर कमिट सिन इज अ स्लेव टू सिन। और 34वां वचन में ऐसा लिखा है, यीशु ने उत्तर देते हुए कहा, मैं तुमसे सत्य कहता हूं, हर वह जो पाप करता रहता है पाप का दास है। सो आवर विल इज एनस्लेव्ड, इसलिए हमारी इच्छा जो है वो दास है, गुलाम है, ऑफ सिन, पाप का गुलाम है। एंड सो वी आर नॉट विलिंग टू कम टू हिम, और इसलिए हम नहीं चुनते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के पास जाने के लिए। Also because they are enslaved to their supreme preference, other things than kingdom of God. और ये भी है कि हमारी इच्छा उन चीजों का गुलाम है जिनको हम चुनते हैं जो प्रभु यीशु मसीह के राज्य से परे है। Look at chapter John chapter 3 और यूहन्ना का 3रा अध्याय, verse 19-20, 19 और 20वां वचन, and this is the condemnation that the light has come into the world and men love darkness rather than light because their deeds were evil. For everyone practicing evil hates the light and does not come to the light, lest his deeds should be exposed. इस निर्णय का आधार यह है कि ज्योति इस दुनिया में आ चुकी है, पर ज्योति के बजाय लोग अंधेरे को अधिक महत्व देते हैं क्योंकि उनके कार्य बुरे हैं। हर वो आदमी जो पाप करता है ज्योति से घृणा रखता है और ज्योति से के नज़दीक नहीं आता ताकि उसके पाप उजागर न हो जाए। सो नाउ वी हैव सीन इट्स वेरी क्लियर, वी डोंट वॉन्ट टू कम टू हिम बिकॉज वी आर नॉट विलिंग। और ये हमने स्पष्ट रीति से देखा कि हम प्रभु यीशु मसीह के पास इसलिए नहीं आते क्योंकि हम चाहते नहीं हैं। सेकंड, वी आर एनस्लेव्ड, आवर विल इज एनस्लेव्ड टू सिन, और ये है कि हमारी इच्छा पाप का दास है। एंड थर्ड, वी हैव सीन दैट वी हैव अदर प्रेफरेंस, वी डोंट प्रेफर गॉड्स किंगडम बट अदर प्रेफरेंस। और ये भी है कि हम दूसरे चीजें पसंद करते हैं ना कि प्रभु यीशु मसीह का राज्य। So we saw in our last verse that we prefer darkness over light. और ये हमने पिछले वचन में देखा कि हमने अंधेरे को ज्यादा चाहा, अधिक महत्व दिया। And everyone practicing evil hates the light. और हर कोई जो पाप करता है वो ज्योति से घृणा रखता है। So we love doing evil. और इसलिए हमें पाप करना पसंद है। And so we don't want to come to him. और इसलिए हम प्रभु यीशु मसीह के पास नहीं आना चाहते। Then we have a challenge. तो अब ये चुनौती है हमारे सामने। How then has anyone ever come to demand to the demand which Jesus is making, come to me? तो ये बात है कि हम कोई व्यक्ति कैसे आ सकता है प्रभु यीशु मसीह के पास जो आदेश वो करते हैं कि हम उनके पास आए। So we saw we are not willing, our will is enslaved and we have other preference and yet Jesus is saying come to me. और ये हमने देखा कि हम चाहते नहीं हैं और क्योंकि हमारी इच्छा गुलाम है पाप का और हम दूसरे चीज पसंद करते हैं प्रभु यीशु से परे। Turn with me to John chapter 6 और यूहन्ना का 6वां अध्याय, verse 44, 44वां वचन, No one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up at the last day. मेरे पास तब तक कोई नहीं आ सकता जब तक मुझे भेजने वाला परम पिता उसे मेरे प्रति आकर्षित न करे। मैं अंतिम दिन उसे पुनर्जीवित करूंगा। And then again in the same chapter verse 65, and he said, Therefore I have said to you that no one can come to me unless it has been granted to him by my Father. और वही अध्याय में 65वां वचन में लिखा है, यीशु ने आगे कहा, इसलिए मैंने तुमसे कहा है कि मेरे पास तब तक कोई नहीं आ सकता जब तक परमपिता उसे मेरे पास आने की अनुमति नहीं देता। प्रेज गॉड, परमेश्वर की स्तुति हो। दो अब वी आर नॉट विलिंग, और हालांकि हम चाहते नहीं हैं, आवर विल इज एनस्लेव्ड, हमारी इच्छा पाप का दास है, And we have other preference. और हम दूसरे चीज पसंद करते हैं।
But God had mercy upon us. किंतु परमेश्वर ने हम पर रहम किया. And it says, unless God calls you out. और ये वचन ऐसे बताता है कि जब तक ना कि प्रभु परमेश्वर हमें पुकारता है बाहर. Unless His Spirit comes and convicts you. जब तक उनकी आत्मा हमें आकर पाप का बोझ नहीं डालता हम पर. We cannot come to Jesus. हम प्रभु यीशु मसीह के पास नहीं आ सकते. And that's why when we saw that born again, what Jesus was explaining to Nicodemus, that one has to be born of spirit to come to him. और इसलिए हम देखते हैं जब प्रभु यीशु मसीह निकोदिमस को बता रहे थे नए सिरे से जन्म लेना, तो प्रभु बता रहे थे कि हमें हमारी आत्मा को नए सिरे से जन्म लेना है. So here we see, though we are not willing, but because of his grace, Father calls out to people whom he has chosen. और हम ये देखते हैं कि हालांकि हम स्व इच्छा से चाहते नहीं, किंतु अपने अनुग्रह से परमपिता हमें पुकारता है बाहर बाहर पाप के बाहर. Now we know Jesus came to gather his flocks. और हम ये देखते हैं कि प्रभु परमेश्वर यीशु मसीह अपने भेड़ों को साथ में इकट्ठा करने के लिए बुलाया. We can look into John chapter 11 verse 52. और यूहन्ना का 11वां अध्याय 52वां वचन देख सकते हैं. एंड नॉट फॉर दैट नेशन ओनली बट ऑल्सो दैट ही वुड गैदर टुगेदर इन वन द चिल्ड्रन ऑफ गॉड हु हैज स्कैटर्ड अबॉर्ड. न केवल यहूदियों के लिए बल्कि परमेश्वर की संतान जो तितर बितर है उन्हें एकत्र करने के लिए. एंड जॉन चैप्टर 10 वर्स 16. और यूहन्ना का 10वां अध्याय 16वां वचन. Another sheep I have which are not of this fold, them also I must bring, and they will hear my voice, and there will be one flock and one shepherd. मेरी और भेड़े भी हैं जो इस बाड़े की नहीं हैं, मुझे उन्हें भी लाना है, वे भी मेरी आवाज़ सुनेंगी और इसी बाड़े में आकर एक हो जाएंगी. So we see Jesus when he calls out, come to me, he is gathering his flocks together. और हम देखते ही कि यीशु मसीह जब हमें पुकारते हैं उनके पास आने के लिए, तब वो अपने भेड़ों को एकत्र कर रहे हैं. सो व्हेन वी हियर द वॉइस ऑफ जीसस सेइंग कम टू मी, इसलिए जब हम यीशु मसीह की वाणी को सुनते हैं कि मेरे पास आओ, प्रे दैट गॉड वुड गिव यू आइज टू सी, हम प्रार्थना करते हैं कि प्रभु यीशु मसीह आपको आंखें दे इस बात को देखने के लिए, टू सी द ब्यूटी ऑफ जीसस, कि प्रभु यीशु मसीह की खूबसूरती को देखने के लिए, ट्रूथ ऑफ जीसस, उसका सत्य, यीशु मसीह का सत्य, होलीनेस ऑफ जीसस, मसीह का पवित्रता. प्रे दैट यू वुड हियर दिस कमांड, हम प्रार्थना करते कि आप इस आदेश को सुनेंगे, द वे लाजरस हर्ड हिज कमांड, जिस प्रकार से लाजरस ने इस आदेश को सुना. व्हेन जीसस क्राइड आउट विद लाउड वॉइस लाजरस कम आउट, जब यीशु मसीह ने बड़े स्वर में बड़ी वाणी में का हुक्म दिया कि लाजर बाहर आ, लाजरस केम आउट, लाजर बाहर आया. द मैन वॉज डेड, ही केम आउट ऑफ हिज ग्रेव, वो मनुष्य तो मुर्दा था परंतु अपने कब्र से बाहर आया. टर्न विथ मी टू जॉन चैप्टर 11 और यूहन्ना का 11वां अध्याय देखेंगे, वर्स 43-44, 43वां वचन और 44वां वचन. And now when he had said these things, he cried out with loud voice, Lazarus, come forth. And he who had died came out, bound hand and foot and with grave clothes, and his face was wrapped with clothes. Jesus said to them, loose him and let him go. यह कहने के बाद उसने ऊंचे स्वर में पुकारा, लाजर बाहर आ. वह व्यक्ति जो मर चुका था बाहर निकल आया. उसके हाथ पैर अभी भी कफन में बंधे थे, उसका मुंह कपड़े में लिपटा हुआ था. यीशु ने लोगों से कहा, इसे खोल दो और जाने दो. लाजरस इज अ पिक्चर ऑफ अ फिजिकली डेड मैन हु हियर्स हिज वॉइस एंड कम्स अलाइव. लाजर एक चित्र है जो एक शारीरिक रूप से मुर्दा व्यक्ति है परंतु यीशु मसीह का की वाणी सुनकर बाहर आता है. बट देयर आर मेनी पीपल हु आर स्पिरिचुअली डेड टू हुम जीसस इज कॉलिंग आउट कम टू मी, किंतु बहुत ही लोग हैं आज जो आत्मिक रूप से मुर्दे हैं और यीशु मसीह उन्हें पुकार रहे हैं, मेरे पास आओ. He not only calls out, come to me, but he also gives us enough reason why we should come to him. Na ki sirf Prabhu Yeshu Masih hame pukarta hai unke paas aane ke liye, par wo adhik karan bhi batate hai ki hame kyu aana chahiye unke paas.
He calls us out because he says his yoke is light, his burden is light, his yoke is easy. वो इसलिए पुकारते हैं क्योंकि वो कहते हैं कि मेरा जुआ सरल है और मेरा बोझ हल्का है. He says he's a water which we drink will never thirst again. और वो ये कहते हैं कि वो जल है जिसे हम पिएंगे तो हमें फिर से प्यास न होगी. He is a bread that will sustain our life. वो रोटी है जो हमारे जीवन को बनाए रखता है. He gives us enough reason to come to him. वो अधिक कारण बताते हैं जिनसे जिसके लिए हमें उनके पास आना चाहिए. And we know that Jesus is not the burden. और हम ये भी जानते हैं कि यीशु मसीह स्वयं ही वो बोझ नहीं है. World is a hard place to enjoy Jesus. ये संसार बहुत कठिन और कठोर जगह है जिसे हम जहां पर हम प्रभु यीशु मसीह के संगति का आनंद ले सकते हैं. And also our tendency to value other thing more than God. हाँ, और ये भी जो हम अधिकतर उन चीजों को पसंद करते हैं जो प्रभु यीशु मसीह में नहीं है. We also saw that we are not willing to come to him because it's a will. और हमने ये भी देखा कि हम यीशु मसीह के पास आना पसंद नहीं करते क्योंकि ये हमारी इच्छा है. But I pray this day that anyone at this time who is down, who is depressed, who is under stress, tremendous stress, Jesus is calling out, come to me. और किंतु हम प्रार्थना करते हैं ये दिन की अगर कोई व्यक्ति दुखी है और मानसिक दबाव में है कि प्रभु यीशु मसीह की वाणी को सुने कि हाँ हम उनके उनके पास हो चले. And come out like Lazarus. और लाजर के समान हम बाहर आएंगे. To know that in Christ we have a complete life. ये जानने के लिए कि प्रभु यीशु मसीह में हमें परिपूर्ण जीवन है. So Jesus calls out, he cries out. तो यीशु मसीह पुकारते हैं हमें. Come to me. मेरे पास आओ. So let's pray. Lord, we want to thank you for this day. Thank you for your word, O Lord. Truly, God, you have cried out loud and demanded us to come to you, O Lord. Thank you, Lord, for you have your yoke is easy, your burden is light, O Lord. Thank you, Lord, for new life that you have given us, O Lord. God, we pray, O Lord, that we'll value you more than the things of this world, O Lord. Thank you, Lord, that when you call us out, O Lord, that you'll open our eyes, you'll open our heart to see the truth and beauty of our Lord Jesus Christ. In Jesus' name I pray, Amen. Amen. You were the Word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is, what a beautiful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. You didn't want heaven without us, so Jesus, you brought heaven down. Our sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is, what a wonderful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a wonderful name it is, nothing compares to this. What a wonderful name it is, the name of Jesus. What a wonderful name it is, the name of Jesus. What a wonderful name it is, the name of Jesus. Yeah. Death could not hold you, the veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring,
the praise of your glory, for you are raised to life again. You have no rival, oh, you have no equal, and now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, and yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a powerful name it is, and nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a powerful name it is, oh, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus.